नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे undiayurved.com के आज के इस यूट्यूब वीडियो में। और दोस्तों, आज हम आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर के आए हैं जो कि हमारी हेल्थ से रिलेटेड है। और इसमें हम डिस्कस करेंगे कि आयुर्वेद में हमें क्या क्या समाधान बताए गए हैं, क्या क्या नुस्खे बताए गए हैं और हम इजीली घर पे बैठे इनका समाधान कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक बार रिक्वेस्ट है कि आप हमारे वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर लें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नए नए अपडेट्स का पता लगता रहे। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के आज के टॉपिक। दोस्तों, अगर आप खांसी से परेशान हैं और आपकी खांसी नई है, अक्सर हो जाती है या काफ़ी पुरानी खांसी है जो कि जा नहीं रही है, तो ऐसे में आप काफ़ी मेडिसिन भी ले चुके होंगे, लेकिन अगर आपको कोई दवा असर नहीं करती है तो आज हम जो प्रयोग डिस्कस करने वाले हैं वो आपके लिए बेहतरीन है। आयुर्वेद की देन है और बहुत अच्छा प्रयोग है, कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं। तो वही दोस्तों, देख लेते हैं क्या प्रयोग है। ये प्रयोग कॉफ़ी से है और इसमें जो आवश्यक सामग्री इस तरह से है: 1 कप बनी हुई फीकी काली कॉफ़ी, और जिसमें कि आपने दूध और चीनी नहीं डालना है, और 2 चम्मच शहद, और दालचीनी 1 चुटकी या इच्छा के अनुसार। और इसको बनाने की विधि देख लेते क्या है। कॉफ़ी पाउडर आधा चम्मच और पानी 1.5 कप लेकर के सबसे पहले चूल्हे पर आग जला लें और किसी बर्तन में पानी उबालने के लिए डाल दें। जैसे ही पानी में एक उबाल आ जाए तो इसमें कॉफ़ी पाउडर डाल दें और अब इसको 2 उबाल और आने दें और आपकी ब्लैक कॉफ़ी तैयार है। अब इसमें आप 2 चम्मच शहद मिला लें और दालचीनी भी मिक्स कर लें और आपकी खांसी के लिए बेहतरीन कफ सिरप तैयार है। कॉफ़ी को धीरे धीरे घूम करके पिएं। यह प्रयोग दिन में 2 बार करना है, सुबह और शाम। पुरानी से पुरानी या किसी प्रकार की खांसी हो वो आपको कुछ ही दिनों में इसमें राहत देखने को मिलेगी और वो ख़त्म हो जाएगी। और दोस्तों, ये आजमाया हुआ नुस्खा है, बहुत ही अच्छा इफेक्टिव नुस्खा है, आप ये ज़रूर कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप ये ज़रूर करके देखें। अगर खांसी आपको परेशानी है तो ये आपके मित्रगण हैं, जान पहचान वाले जो कोई खांसी से परेशान है, तो उनको भी ज़रूर शेयर करें ताकि वो इसका लाभ ले सकें। और दोस्तों, इन्फॉर्मेशन डिटेल में हमारी वेबसाइट onlyayurved.com पर अवेलेबल है, आप वहाँ जाकर के देख सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन आपको डिटेल में मिल जाएगी। और आपको फीडबैक या कमेंट्स आती हैं तो आप हमारे साथ ज़रूर शेयर कर सकते हैं।